तो भाई सीन कह रहे तो ऊपर 4 बंदे रहते हैं और फिर मैं सीढ़ियों से चेक करने जाता हूँ तो उसमें एक बंदा आता है, उसको मैं नॉक देता हूँ और फिर पूरा फिनिश भी देता हूँ। तो नीचे जाने के बाद मैं नीचे का जो कंपाउंड है उसमें पहले घुसता हूँ, फिर बाद में मैं यहाँ से जब निकलता था तब मेरे को एक बंदा मिलता है, तो वहाँ पे जाके मैं कॉर्नर में रहता हूँ क्योंकि मेरे को मस्त टीपी मिलेगा। तो फिर बंदा आती पहले एक को गिराया, दूसरे को, फिर तीसरे को भी गिरा दिया।